वहाँ तो ठीक है ना, बाल तो सही है। ये बताओ, ये जो प्रिंटिंग मशीन कह रहा था एक बंदा, प्रिंटिंग मशीन चाहिए, प्रिंटिंग मशीन कितने का आती है, क्या होता है, कैसे बात करें? यानी 1 लाख कमा। इंडियन में कितने बता रहा हूँ देखने का? 6 लाख, वो 5.5 दोनों दोनों अवेलेबल रहते हैं। ऑफसेट वाला है या 2 कलर वाला? 2 कलर ऑफसेट एक ही है। एक ऑनलाइन आता है, वो क्या होता है? अच्छा अच्छा अच्छा,